अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो जैसा कि विंटर सीज़न स्टार्ट है और ज़्यादातर जो लोग हैं वो नज़ला, खांसी, ज़ुकाम में मुब्तला हैं, तो ये होम रेमेडी कोल्ड एंड कफ़ के लिए बेस्ट है। 110% बेस्ट रिजल्ट्स हैं इसके। इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने एक पैन के अंदर 8 से 10 गोल काली मिर्चें ली हैं, कुछ दालचीनी के टुकड़े लिए हैं और 4 लौंग ली हैं। लौंग जो है फुल होनी चाहिए, जो इसका बॉल है ना ऊपर, ये मिसिंग नहीं होना चाहिए। और इसको लो फ्लेम पे मैं इसे भून लूँगी और इसका कलर जब चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा, जब लौंग है ना ये वाइट हो जाएगी, तो फिर हम जो फ्लेम है उसको ऑफ़ कर देंगे और इसको ठंडा करके अच्छे से कूट लेंगे। अब मैंने यहाँ पे इसको जो है इसके अंदर मैंने कूट लिया है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो तो आप जो है मिक्सी के जार में भी बना सकते हैं। इसको मतलब ग्राइंड कर लें और फिर पाउडर जो है वो स्टोर कर लें। अब यहाँ पे मैंने इसके अंदर थोड़ी सी हल्दी ऐड की है और जो बारीक कुटा हुआ, बिल्कुल बारीक कुटा हुआ जो अदरक है ये ऐड किया है और इसमें जो है गुड़ ऐड कर दिया है और 2 चम्मच मैंने इसमें शहद के ऐड किए हैं। तो आप जो ये इंग्रेडिएंट्स हैं, जितनी क्वांटिटी आप पाउडर की लेंगे उसके हिसाब से ही ऐड करें और इसके बेस्ट रिज़ल्ट्स हैं। मैंने खुद भी इसे ट्राई किया है, मैंने बच्चों को भी ट्राई करवाया है, तो सबको ही इसके रिज़ल्ट्स मिले हैं। और इसमें कोई एज भी मैटर नहीं करती, हर एज का बंदा इसको यूज़ कर सकता है। तो अगर आपके भी घर में कोई मतलब खांसी, नज़ला, ज़ुकाम में मुब्तला है तो उसको ज़रूर ट्राई कराएं और आगे भी शेयर करें कि अच्छी बात बताना सदका जारिया है और नेकी है, तो नेकी के कामों में पीछे नहीं रहना चाहिए। इसको ज़रूर शेयर करें रेमेडी को और अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें। बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़।